दोस्तों आज हमारे यहाँ बारिश का मौसम हो रहा है और कुछ कुछ बूंद भी आ रही हैं। देखो किधर मौसम देख लो कैसा हो रहा है, देख लो बिल्कुल बादल छा रहे हैं। आज शायद बारिश हो सकती है। और पता गेहूँ कटने में तो बारिश होती ही है। अब गेहूँ की कटाई शुरू होगी, राम जी की बारिश भी शुरू होगी। अब ये है ना ऐसे ही करेगा जब तक गेहूँ घर में नहीं आएंगे ना, इसका ऐसा ही चलता रहेगा। देखो बूंद आनी शुरू हो रही है, थोड़ी थोड़ी पड़ रही है लेकिन कम है। आंधी बहुत तेज आई थी, अभी बंद होगी।